बात याद है कि डॉक्टर बाबू को आवत है मरीज, डॉक्टर बाबू को मरीज आवत है तो पेट में दर्द रहता है, जैसे कहाँ है तो कहा था पेट में कहा जुम्मन कौन हाँ औषध नहीं, पेट के दर्द के लिए कोई दवाई नहीं है क्योंकि वो दिखता नहीं है ना कि आदमी पेट बोल रहा है कि सच बोल रहा है, पेट के दर्द का कोई इलाज नहीं है।
दे दिया मुझे ना, जॉब दे दिया एक। इधर आया तो तुम खाने के रुक जा अब बाहर आ जरा। अच्छा कौन है इसका? अरे मैं बोला तुमको नहीं मालूम है क्या? पागल हो रहे हैं।
เ